यह है दुनिया का सबसे बड़ा प्लेन जिसका नाम है स्ट्रेटो लॉन्च रोक और इसके पंखों का फैलाव 385 फीट है जो कि फुटबॉल ग्राउंड से भी ज्यादा है। और ये अजीब और बड़ा प्लेन देखने वाले को लगेगा कि दो मैसिव प्लेन्स को आपस में चिपका दिया है जिससे कि डबल पैसेंजर्स को एक साथ उड़ा सके, लेकिन रियलिटी में न पैसेंजर को उड़ाने के लिए है और न ही कार्गो को। इसका उद्देश्य है ट्रेडिशनल लॉन्चिंग पैड को बाईपास करते हुए हवा में रॉकेट को लॉन्च कर देना। ये प्लेन मैक्सिमम 35,000 फीट की ऊंचाई तक रॉकेट को ले जाकर लॉन्च कर सकता है और इसमें 6 पावरफुल बोइंग 747 इंजन लगे हुए हैं जिनसे इतना थ्रस्ट प्रोड्यूस होता है कि 250 टन के वजन को लेकर उड़ सकता है। और इसी साल इस मैसिव प्लेन ने एक रॉकेट को सक्सेसफुली लॉन्च भी कर दिया था।